Hey, hi, welcome to JD Entertainment. I'm at JD Goat Farm with Imran Bhai. My name is Fad Zariwala. Assalamu alaikum Imran Bhai. वालेकुम सलाम फाद भाई। Imran Bhai, आपके WhatsApp तो टिंग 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 बजते रहते हैं. जी, जी, There जी. are some messages that are very special. वेरी स्पेशल, वेरी One स्पेशल of those फाद भाई। messages we're gonna share with our audience. फाद भाई देखिए, ये है मेरे बहुत मीन्स मैं बताता हूँ आपको कि 1.5 साल से भी ज़्यादा इन्होंने मेरे पास बकरी रखी हुई है और ब्रीडिंग करते हैं और बहुत अच्छी क्वालिटी की इनके पास बकरियां हैं और बर्बरी का शौकीन है और शौक़ करते हैं और मुझको भी बर्बरियों का शौक़ है। इनका नाम है निज़ाम भाई। कहाँ के रहने वाले? ये वर्ली साइड के हैं, मुंबई के रहने वाले हैं। देखिए ये जो है ना, जो ये तोहफे जो मिलते हैं ना हम लोगों को, इसका बदला हम लोग दे ही नहीं सकते फाद भाई। इसका बदला एक ही है कि भाई हम लोग अल्लाह से इनके लिए दुआ कर सकते हैं कि अल्लाह ताला इनको जज़ाए खैर देवे। और बहुत अच्छे मतलब इन्होंने जो लिख के भेजा है फाद भाई, बता दें। ओके जी जी जी, इन्होंने ये जस्ट अभी आज भेजा है। निज़ाम भाई जी ने जी भेजा है। जी जी जी। इमरान भाई, आप पढ़ के सुनाइए। जी मैं डेफिनेटली पढ़ के सुनाऊंगा। मैं कोशिश करूंगा कि अच्छे मीन्स तरीके से पढ़ूं। बिल्कुल। इन्होंने एक पोएम टाइप कुछ बना के भेजा है, लिख के भेजा है इन्होंने, और बहुत अच्छा भेजा है इन्होंने। ये लिखते हैं बराबर, और मेरे को नहीं मालूम था कि इतने अच्छे राइटर भी है। एक नई शुरुआत है, काम है वही पुराना, FSA की कामयाबी को जेडी एंटरटेनमेंट पे है दौड़ाना। वेरी गुड। जेडी को FSA और FSA को जेडी से जो भी मिला है मिली है शोहरत, अब इसी नाम को मिलाकर आगे बढ़ाने की है ज़रूरत। चैनल भले ही बदला है लेकिन रहेगा वही अंदाज, बकरों का एंटरटेनमेंट होगा और होगी फहद भाई की आवाज़। पलाई के बिजनेस को जेडी ने दिया है एक नया मोड़, बेहतर पलाई के लिए अब हर फार्म लगा रहा है दौड़। और उसके बाद ये लिखते हैं, हम भी हुए थे नाराज़ कुछ बातों पे, ऐसा भी वक्त आया, पर जब भी अपने जानवरों को देखा तो उम्मीद से बेहतर पाया। कभी रहे हम फ़ायदे में, कभी उठाया हमने नुकसान, लेकिन हर बार जानवरों को देखकर चेहरे पे आई है मुस्कान। रहे आप हमेशा बढ़ते बेहतर से बेहतरीन की तरफ, हर शिकायत को दूर करने का हासिल हो जेडी को शरफ। हर नामुमकिन को मुमकिन करने की जेडी की है ज़िद। आपकी मेहनत करते रहो, बाकी अल्लाह पाक से रखो उम्मीद। विश यू ऑलवेज सक्सेस एंड मूव अहेड टुवर्ड्स द विक्ट्री। फ्यू लाइन्स डेडिकेटेड टू जेडी एंड FSA बाय गोट फैक्ट्री। और द गोट फैक्ट्री, मेरे को आज पता चला है कि यही गोट फैक्ट्री है। ये गोट फैक्ट्री जो इनकी बकरी थी एक। जी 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 जी, मेरे को नहीं पता था हकीकत में फाद भाई कि इनकी गोट फैक्ट्री जो नाम से वो यही है। मेरे को आज पता चला है, जबकि ये मेरे पास निज़ाम भाई के नाम से है इनकी बकरियां। निज़ाम भाई मैं बोलूँगा बहुत बेहतरीन। मुझको नहीं पता था कि भाई इतने टैलेंटेड लोग भी मेरे साथ जुड़े हुए हैं। मैंने आज आपसे एक और शेयर किया, आप अपना WhatsApp देखोगे जी, तो ये मिस्टर अख्तर राही का इन्होंने काफ़ी कमेंट किए हिंदी में। जी, आपको पढ़ के सुनाओगे इमरान भाई? डेफिनेटली मैं ये भी शुरू करता हूँ। अख्तर राही साहब इन्होंने भी कुछ लिखा है, देख लो भाई। ये हाँ मेरे पास है, मेरे फ़ोन में। जी, इन्होंने हिंदी में लिखा है, इमरान भाई खफा ना खुद रहे ना किसी को खफा रहने दे, ज़िंदगी की राह को हमेशा रखो साफ, किसी से माफ़ी मांग लो तो किसी को कर दो माफ़। ओके, नहीं मेरे और भेजा है ना। डाली पर बैठा परिंदा डाली हिलने से घबराता नहीं, क्योंकि उसे डाली पर नहीं अपने पंखों पर भरोसा होता है। वेरी गुड, वेरी मोटिवेशनल है ना। बिल्कुल बिल्कुल। लव दिस। डाली पर बैठा परिंदा डाली हिलने से घबराता नहीं है, क्योंकि उसे डाली पर नहीं पंखों पे भरोसा होता है। फिर इन्होंने लिखा है, इमरान भाई बहुत खूब। ओके, यही निशानियां होती है एक अच्छे दोस्त की, कि जब कोई अपना दोस्त तरक्की करे तो बोलना चाहिए वो मेरा दोस्त है,
और जब वो दोस्त परेशान हो तो सीना ठोक के कहना चाहिए मैं उसका दोस्त हूँ, ये है दोस्ती। यही है दोस्ती। वेरी गुड, मतलब बहुत अच्छा लिखा है इन्होंने, बहुत अच्छा लिखा है। ये सब जो फात भाई जो लोग भेजते हैं ना, देखिए और लिखा है इन्होंने, लोग रूप देखते हैं, हम दिल देखते हैं, लोग सपने देखते हैं, हम हकीकत देखते हैं, लोग दुनिया में दोस्त देखते हैं, हम दोस्ती में दुनिया देखते हैं, हर हाल में हम आपके साथ है फ़कत फहद भाई, ओके सॉरी, फहद भाई, इंशाल्लाह सब अच्छा होगा। थैंक यू मिस्टर राही। जी जी जी। लास्ट है मैं पढ़ लूँ, फहद भाई जो भी होता है अल्लाह की तरफ से अच्छा ही होता है, इंशाल्लाह सब अच्छा ही होगा। इंशाल्लाह इंशाल्लाह इंशाल्लाह। और मैं बताऊं अच्छा ही हो रहा है। देखिए हम लोगों के 2625 या 2662 सब्सक्रिप्शंस आए हैं अभी तक के, लेकिन अल्लाह की इतनी मदद है, हमारे वीडियोस जो है ना 5-5 हज़ार से ज़्यादा चल रहे, 6-6 हज़ार से ज़्यादा चल रहे हैं। इसका मतलब काफ़ी लोग वीडियोस को देख रहे हैं। जिन्होंने अभी सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है, वजह क्या है वो अल्लाह बेहतर जाने। सब्सक्राइब करें जी नहीं करिए, आप को सीखना है, सिखाना है तो आप ज़रूर करिए। ओके, बहुत बहुत शुक्रिया अख्तर भाई ना। एक और बता दूं लोगों को, यूट्यूब की मोनेटाइजेशन का क्राइटेरिया होता है 2,40,000 मिनट। जी अल्हम्दुलिल्लाह वी हैव क्रॉस मोर देन 50% ऑफ अ टारगेट इमरान भाई। Not 50% फात भाई, हम लोग more than 50%, more than 50, 1,52,000। We just need 60%, 60% is done 6 दिन में। So alhamdulillah I think by weekend we should be all done। इंशाल्लाह हो जाएगा, नहीं संडे तक के हो जाएगा अल्लाह ने चाहा तो। इंशाल्लाह। और बहुत बहुत शुक्रिया निज़ाम भाई दी गोड फैक्ट्री, मेरे को आज आपका ये पता चला है, बहुत बहुत अच्छी लाइंस आपने पढ़ी है। और दूसरे भाई जो है हमारे हैं अख्तर राही भाई, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। थैंक यू सो मच फॉर रीडिंग दिस, थैंक यू और सब्सक्राइबर्स।